चिंगारी नमोदान हुई। उसका नाम था सिपाही मंगल पांडे। अरे कब तक चुपचाप रहते रहेंगे? इन गोरों की गुलामी करते रहे कब तक? हम सिपाही सिपाही और अपने धर्म के लिए भी ना लड़ सके तो धिक्कार है। कैसी बातें कर रहे हो मंगल? अरे सही कह रहे हैं हम। जो नया राइफल ले आए हैं इसमें जो कारतूस है उसे दांत से काटना पड़ता है, दांत से। जानते हो इस कारतूस में क्या है? चर्बी, गाय की चर्बी, सुअर की चर्बी। गाय जो हम हिंदुओं के लिए मां समान है और सुअर जो हमारे मुसलमान भाइयों के लिए हराम।